خدمت جناب زینب سلام اللہ علیہ پر باواز بلند سلوات اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير الصلاة والسلام على اشرف الانبياء والسيد المرسلين حبيب الله العالمين وشفيع المذنبين وخاتم النبيين ابو القاسم محمد اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيد المطهر وامام المظفر وشجاع الغزنفر ابي شبير وشبر قال باب خیبر قاسم توبا وسکر نقطت دائرة المطالب اسد اللہ الغالب غالب کل غالب ومطلوب کل طالب یا وارث علم اولین والآخرین یا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب اللہ اللهم صل على محمد وآله الطاهرين وارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين على لعنة الله على قوم الظالمين اما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المبين قل لا اسالكم عليه اجرا الا المودة في القربى السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شروع کرتے پروردگار عالم کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے تمام تعریفیں تمام حمد و ثنا تمام احسان خالق کائنات کا ہم پر کہ اللہ نے ہم کو ایک ایسی عظیم شہزادی کی فرش مجلس بچھانے کا اور ان کا تذکرہ کرنے کی توفیق عنایت کی کہ جس بی بی کی فرش عزا خداوند عالم عرش پہ بچھواتا ہے اور جس بی بی پہ حور ماتم کرتی ہے جس بی بی کا غم جنت میں منایا جاتا ہے اور جب کوئی حضرت سیدہ زینب سلام اللہ علیہا پہ غریہ کرتا ہے تو بعض علماء اور بعض حکایتیں یہ بتاتی ہے کہ خود وقت کے امام امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ شریف اللہ علیہ وسلم وقت کے امام خود پرسہ لینے کے لیے اس فرش پہ آ جاتے ہیں اور اسی لیے ایک حکایت اور پھر بی بی کے جس خطبے کو ہم نے کل سٹاپ کیا تھا خطبہ نہیں مگر وہاں سے کچھ اس کے کنکلوژنز کو لے کے بڑھے نجف اشرف میں ایک سید رہتے تھے سید تھے بزرگ تھے کچھ اور وہ کہتے ہیں کہ میں مولا کے جوار میں مولا کے حرم میں بیٹھا رہتا تھا میں ظاہراً پڑھا لکھا نہیں تھا نجف کا رہنے والا تھا سید تھا مگر میں پڑھا لکھا نہیں تھا اور میں جلدی سے کتاب پڑھ نہیں سکتا تھا میں قرآن تک نہیں پڑھ سکتا تھا اتنی لا علمی تھی اور ایک مرتبہ وہ کہتے کہ میں اپنے مولا کے جوار میں نجف اشرف میں بیٹھا ہوا تھا اور میں نے ایک کونے میں دیکھا کہ کوئی ترک کا رہنے والا زائر تلاوت قرآن کر رہا تھا تو کہتے پتہ نہیں وہ موقع وہ لمحہ کیسا سینسیٹیو تھا کہ مجھے وہ بات چبھ گئی میں یہ سوچ رہا تھا کہ ایک ترکی زائر ایک ترکی یعنی جس کو عربی
जिसकी जबान भी नहीं है मगर फिर भी वो इतना अच्छा इतना फ्लुएंट कुरान पढ़ता है और कलाम पाक पढ़ के मौला अली सलाम को हदिया कर रहा है, और मेरी तो जबान ही है, मैं तो इराकी हूँ, मेरी तो जबान ही अरब है, फिर भी मैं कुरान नहीं पढ़ पा रहा, यानी मैं कितना बड़ा जाहिल हूँ, और मैं क्या मौला को मुंह दिखाऊंगा, मैं बाबे मदीनतुल इल्म का मानने वाला और मेरे पास इल्म के नाम पे कुछ नहीं कि मैं कुरान तक पढ़ सकूं। तो कहते ये बात मुझे बहुत चुभी, मुझे बहुत हसासियत हुई, एक सेंसिटिव उसका नेचर था और बहुत इमोशनल हो गया, और कहते कि नहीं मैं अब मौला अली अलैहिस्सलाम से वो वादा करता है और मौला से तवस्सुल करता है कि मौला मुझे मुझे हिम्मत दे, मुझे तौफीक दे, मुझे वो ब्रेन्स दे कि मैं पढ़ सकूं, मैं आज से भले मेरी उम्र हो चुकी है मगर फिर भी मैं इल्म हासिल करूंगा। रही उम्र इल्म हासिल करने के लिए उम्र कैद नहीं है, किसी भी उम्र में खुसूसन तौजुल मसाइल पढ़ना हो, अहादीसे मासूमीन को लर्न करना हो, तो कोई उम्र की मोहताज नहीं। तो कहता है कि मैंने बस उस दिन से इरादा कर लिया और मैं मदरसा ज्वाइंट किया, मैं सीखा, पहले अरबी सीखा, कुरान सीखा, और ये इल्म में दिलचस्पी इतनी बढ़ती चली गई कि कुछ ही वक्त के अंदर वो इतना बड़ा आलिम बन गया कि दरसे खारिज को अटेंड करने लगा। दरसे खारिज जो मुज्तहिदीन अटेंड करते, जहाँ पे बड़े बड़े मराजे तकलीद बैठ के डिस्कशंस करते, ये इतने बड़े मुकाम पे पहुंच गया इल्म हासिल करते करते, और चारों तरफ यानी लोग अब इसको पहचान रहे कि इतनी बड़ी उम्र में इसने इल्म हासिल करिया, फ्रॉम जीरो टू ये इतना दरसे खारिज अटेंड करने लगा, तो इसकी क्या इसका विल पावर होगा, क्या उसने मौला अली अलैहिस्सलाम से कनेक्शन किया होगा। और फिर जो उसने वहां से तवस्सुल करके आगे बढ़ा, ये लोग इसको पहचानते थे कि जाहिद है, मुत्तकी है, बहुत परहेजगार है, बहुत सिंपल सी जिंदगी गुजारता और हमेशा इल्म और मुताले में लगा रहता है। ये सैयद बुजुर्ग कहता है कि एक मर्तबा मैंने आलम ख्वाब में इमाम असर अजल्लाह ताला फरजहु शरीफ अल्लाह अब क्योंकि इसकी जाहिद होने में, इसके मुत्तकी और सच्चे होने में वहां के उलमा ने गवाही दी थी, और ये वाकया उसने बाद में भी जब नकल किया तो उलमा ने उसकी उसके ऊपर एक्सेप्टेंस मोहर लगाई कि नहीं ये बंदा सच बोल रहा है। तो क्या कहता है कि मैंने आलम ख्वाब में इमाम वक्त को देखा और मौला को देखने के बाद ये महसूस हुआ कि इमाम काफी अपसेट और गमजदा मालूम हो रहे, हुज्न मलाल में मालूम हो रहे, इमाम की आंखें सुर्ख, ऐसा लग रहा है जैसे इमाम ने बहुत ज्यादा गिरिया किया हुआ है। तो उसने इमाम से सवाल किया कि मौला आप इतने गमजदा, इतने अपसेट क्यों लग रहे हो, आपकी आंखें लाल क्यों हैं, आप क्यों रो रहे थे? तो इमाम ने फरमाया कि क्या तू नहीं जानता कि आज जो दिन है वो हमारी फूफी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की शहादत का दिन है, और जब भी ये दिन आता है शहादत का हम तो गिरिया करते ही है, हम आइम्मा तो रोते ही है, मगर भी मौला फरमाते हैं कि ये जो गिरिए का सबब है, यानी मैं तो रोया अपनी फूफी के गम में, मगर जब भी साल में ये शहादत हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का दिन आता है तो आसमानों में फर्श अज़ा बिछ जाती है, मलाइका गिरिया करते हैं, मलाइका में मजलिसों के अज़ा खाने बिछ जाते हैं। और फिर मौला फरमाते हैं कि जब फरिश्ते हजरत ज़ैनब के मसाइब पढ़ते हैं और सुनते हैं तो इतना रोते यानी कि काफी घंटे काफी आवर्स गुजर जाते हैं, कितना ही वक्त गुजर जाता है मगर वो खामोश नहीं होते, और हमें उनको तसल्ली देने और उनको सुकून देने हम जाया करते। और फिर इमाम ने कहा कि मैं अभी वहीं पर था, मैं जन्नत में, आसमानों में, अर्श-ए-उला पे, जहाँ पे मलाइका की फर्श अज़ा बिछती है, सफ़े अज़ा बिछती है, हम वहाँ जाते हैं, हम मलाइका को तसल्ली देते हैं कि ठीक है अल्लाह तुमको अज्र दे, अल्लाह तुमको सिला दे, तुम हमारी फूफी पे रो रहे, अल्लाह तुमको इसका सिला दे, और हम उनको तसल्ली देकर आते हैं। और आज भी मैं वहीं मौजूद था और अभी वहीं से आ रहा हूँ, और जब फरिश्ते सफ़े अज़ा बिछाते हैं तो वो जनाबे ज़ैनब का कूफे वाला खुतबा जरूर पढ़ा करते। तो इमाम ये एक तलील है
कि देखिए अगर इमाम वहाँ रोने वालों को पुरसा देने जाते और उनका पुरसा कबूल करने जाते हैं और उनको अज्र देकर और दुआएं देकर आते हैं, तो क्या फर्श के ऊपर हम जैसे कमजोर लोग, हम जैसे गुनहगार लोग जब फर्श अज़ा पे बैठ जाए और फिर हम इमाम जमाना को आवाज दें कि मौला हमने भी आपकी पुफी ज़ैनब का फर्श बिछाया, हम भी आपकी पुफी पे रोने के लिए 3 दिन से जमा, 4 दिन से जमा, मौला हमारे फर्श अज़ा को, मजलिस को, इस पुरसे को, इन आंसुओं को कबूल करो, तो ये कैसे बईद है कि इमाम ना आए? तो इमाम को पुकारना है, इमाम को हम ना भी पुकारे, फर्श अज़ा बिछाओ तो मौला आ जाते, बस इमाम से कनेक्ट होने की कोशिश करें। और इमाम ने क्या कहा, फरिश्ते जनाब सैयदा ज़ैनब का खुतबा पढ़ते हैं, तो हमने खुतबा तो नहीं और कूफे वाला तो नहीं, मगर शाम वाले खुतबे के चंद जुमले कल की मजलिस में देखे कि जनाब ज़ैनब ने कूफे में जो खुतबे दिए थे वो खुतबे का इफेक्ट क्या हुआ और वो खुतबे का कंटेंट क्या था। जो कूफे में हमने खुतबा नहीं लिया मगर इशारा था कि कूफे में जो जनाब ज़ैनब कुबरा ने या हजरत उम्मे कुलसूम ने या मौला सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम ने जो खुतबे कूफे में दिए उसमें मसायब का पहलू ज्यादा था, जो खुतबे कूफे में दिए उसके अंदर एक ऐसा उनके ज़मीरों को बेदार करना था, उनको एहसास दिलाना था कि तुमने कितनी बड़ी गलती कर दी। और इन खुतबों का नतीजा था कि कूफे का एक ग्रुप जो तवाबीन के नाम से पहचाना गया, जिनको अपनी गलती का एहसास हुआ उन्होंने तौबा की, और जो इमाम हुसैन का साथ ना दे सके फिर उन्होंने जनाब मुख्तार के सपोर्ट में इकदाम किया, वो उनके एक तरफ आगे बढ़े। दूसरी तरफ हमने देखा कि शाम में जब जनाब ज़ैनब कुबरा ने खुतबे दिए और मौला सज्जाद अलैहि सलाम ने खुतबे दी, इसका नतीजा क्या था और इसका कंटेंट क्या था, बेदारी लाना या उनको अवेयर करना, उनको ये बताना कि हम ही आले रसूल है और हम औलादे अली हैं और औलादे अली से नफरत ना करो, हमारे बाबा अली से नफरत ना करो, हक क्या था बातिल क्या है, सच्चा कौन है झूठा कौन है, ये सारी बातें जब जनाब ज़ैनब ने आश्कार की। और एक इम्पोर्टेंट पॉइंट था कि ये जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा का ये एहसान है कि बीबी ने वक्त के इमाम की मारफत करवाई, चौथे इमाम पर जो पत्थर बरसते थे, चौथे इमाम पर जो ताजियाने बरसते थे, शामी चौथे इमाम को कैदी कह के पुकारते थे। आप कूफा और शाम की हिस्ट्री को देखें, जब चौथे इमाम कूफे में भी कैदी बनकर गए मगर कूफे वालों में मेजॉरिटी ये थी जो इमाम कह के बुलाते थे, फर्जंदे रसूल कह के बुलाते थे, शामी मौला को कैदी बागी और इस तरह के जुमलों से इमाम को एड्रेस करते थे, इस तरह के वर्ड से। और जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का ये किरदार और ये कंट्रीब्यूशन और ये एहसान है इमामत पर कि बीबी ने मारफत इमाम वक्त करवाया, इमामत को पहचानवाया, इमामत को बचाया और वो सिक्का जमाया कि बाय द टाइम जिंदा ने शाम से रिहाई मिलती एक कसीर तादाद थी जिसने चौथे इमाम को अपना इमाम तस्लीम कर लिया था। दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। हालात क्या थे, शाम के अंदर एक स्ट्रॉन्ग प्रोटेस्ट शुरू हो चुका था, एहतजाज अपोजिशन, यानी किस हद तक वो अगर आप पूरा शाम का सिनेरियो समझो और कल की मजलिस से उसको कनेक्ट करें, शामी कौन थे कि जिन्होंने जो शाम का दरबार जो मैंने कल बयान किया था कि 700 कुर्सी नशीन कौन थे, ये मेहमान थे ज्यादातर, इनमें सफीर रोम भी था, इसमें यहूदी भी थे, इसमें क्रिश्चियंस भी थे, इसमें बुत परस्त भी थे, अलग अलग मुल्कों
लाखों से एम्बेसडर्स को वहाँ के नुमाइंदों को वहाँ के रिप्रेजेंटेटिव को यजीद ने बुलाया था कि वो अपनी फतह को बता सके, अपने पावर को बता सके। अब हुआ कि आगे जब जनाब ज़ैनब ने खुतबा दिया तो एक तो शामियों पे जो असर हो रहा है कि शामी ये सोच रहे कह रहे हम क्या कर रहे हैं, हम किसको सर पे बिठा के रखा है, किसको हमने अपना हाकिम समझ के रखा है, और वाकई में औलाद रसूल कौन है और उनके ऊपर जुल्म हो रहा है। तो एक प्रोटेस्ट, एक मुखालिफत हो रही है शामियों की तरफ से। उसी दरबार के अंदर जो क्रिश्चियंस थे या जो यहूदी थे या जो कोई और मुल्क से आया था, जब उन्होंने देखा कि ये कौन है तो वो सवाल कर रहे, अरे ये कैदी कौन है जो इतना फसी और बल्ले खुतबा दे रहा है, या ये औरत कौन है जो इतने कॉन्फिडेंस से खुतबा दे रही है, और ये यजीद तेरा सर झुक गया और वो औरत है जो कैदी होने के बावजूद सर उठा के ये जालिम की आंख में आंख मिला के गुफ्तगू कर रही है, इसके चेहरे पे कोई शिकन नहीं है, कोई खौफ नहीं है, ये कैसे अपने वक्त के सुपर पावर का और जालिम का मुकाबला कर रही है। तो अब सवाल उठे, जवाब आ रहे, ये रसूलुल्लाह की औलाद है, ये नबी का नवासा है। अच्छा, डायरेक्ट नवासा है, कहा ये डायरेक्ट नवासा है, यानी कोई सेकेंड या थर्ड जनरेशन नहीं है, नबी की एक लौती बेटी का बेटा है और ये रसूलुल्लाह की बेटी है। तो जब ये सुना तो वो यहूदी और ईसाई भी अहले बैत की तरफ हो गए, कहते हमने तौरात में पढ़ा था, हमने इंजील में पढ़ा था, और तुम कैसे मुसलमान हो, हम अगर हजरत मूसा की कोई औलाद होती जो आज इतने सालों बाद भी जिंदा होती तो हम उसको सर आंखों पे बिठा के रखते, और तुम अपने नबी के डायरेक्ट नवासे को, बिल्कुल पहली जनरेशन को तुम ऐसा सुलूक कर रहे हो, और वही दरबार ही में उसी डे वन से एहतजाज शुरू हो गए। अब जब इन रिप्रेजेंटेटिव्स ने जब आवाज उठाई तो अब देखे कि तारीख, दरबार की तारीख ये कहती है कि यजीद के दरबार में कितने लोगों को मार दिया गया, उन 700 में से कितने लोगों को मार दिया गया, जासलिक था, एक राहिब था, कितने सारे ऐसे लोग थे जो उस दरबार में थे, उनको कत्ल कर दिया। क्यों कत्ल कर दिया? उन्होंने कहा हम अपनी कौम में जाके कहेंगे कि यजीद झूठा है और उसने अपने रसूल के नवासे को कत्ल कर दिया। हम अपने शहर में, अपने मुल्क में जाएंगे, उनसे कहेंगे यजीद झूठा है और नबी के नवासे को कत्ल कर दिया। अब यजीद डर गया कि अगर मेरी बदनामी दूसरे मुल्कों में या दूसरी कौम में हुई तो फिर मेरा गवर्नमेंट संभालना मुश्किल हो जाएगा, तो उसने कत्ल कर दिया। अब आप सोचिए, एक किसी शहर का नुमाइंदा किसी दूसरी कंट्री में, एक मुल्क का नुमाइंदा, एक मुल्क का एम्बेसडर दूसरे मुल्क में जब जाए और वहां से वापस ना आए तो दुनिया भर में उस पर एक केस बन जाता है। आज भी ये चीज है, यानी अगर जो रोम का सफीर आया था और उसको जब शाम में कत्ल कर दिया गया तब रोम वाले यजीद पे एक मुखालिफत कर रहे हैं, उसको प्रेशराइज कर रहे, कहाँ गया हमारा आदमी, क्यों वापस नहीं आया, उसको कहाँ कत्ल कर दिया, उसको कहाँ छुपा दिया, हमको हमारा आदमी वापस चाहिए। उसी तरह दुनिया भर से जो लोग आए थे, जब उनके नुमाइंदे वापस नहीं पहुंचे तो अब आउट ऑफ द कंट्री भी उसके ऊपर प्रेशर आ रहा है, इनसाइड द कंट्री भी प्रेशर आ रहा है, और खुद उसी के शहर में प्रेशर आ रहा है कि हम इस जुल्म को बर्दाश्त नहीं करेंगे। अच्छा, इससे बड़ी बात ये हो गई कि खुद उसके घर के अंदर से प्रेशर आ रहा है। यजीद की जोजा अलग एहतजाज करके बैठी, मैं खाना नहीं खाऊंगी, मैं सर पे चादर नहीं रखूंगी, ये जनाबे ज़ैनब के सपोर्ट में। यजीद का बेटा, यजीद की बेटी, ये भी अहले बैत के सपोर्ट में आ गए। तो घर के अंदर भी प्रोटेस्ट है, घर के बाहर भी प्रोटेस्ट है। अब यजीद क्या कर रहा है, जब उसने देखा कि चारों तरफ उसके खिलाफ बातें हो रही है तो उसने क्या किया, उसने कहा या तो पहले तो मस्जिद पे पाबंदी लगा दो, लॉकडाउन लगा दो, ऐसा लॉकडाउन लगा दो कि इतने से इतने वक्त में ही नमाज पढ़ने आ सकते, दूसरे वक्त में नहीं आ सकते, मस्जिद सिर्फ नमाज के टाइम खुलेगी उसके अलावा नहीं खुलेगी। तो पहला लॉकडाउन ये लगा, इतने से इतने बजे तक सिर्फ मस्जिद में आना। अच्छा, जो मस्जिद में आया भी तो उसको कंपल्सरी एक से पारा कुरान पढ़ना है,
अब जब कुरान पढ़ने बैठ जाएंगे तो बातें नहीं करेंगे, क्योंकि पता था कि मस्जिद में इज्तिमा होता है, लोग जमा होते और मेरे सामने बातें करते मेरे खिलाफ। तो उसने कहा मस्जिद में आना, नमाज पढ़ना, एक सितारा कुरान पढ़ना, तब तक में वो वक्त खत्म हो जाएगा, घर चले जाना। यानी किसी को मिलने का मौका नहीं दिया जा रहा है। और वो यजीद जो कल तक ये कहता था कि कुरान है ही नहीं, कुरान नाजिल ही नहीं हुआ है, ये तो मोहम्मद और अली अलैहि सलाम ने बैठ के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरुस्त किया। कल तक जो कुरान ही का मुखालिफ था, आज कुरान का सहारा लेके कहता है कि एक सिपारा कुरान सबको पढ़ना होगा, और वो भी कैसे पढ़ना होगा, एक एक पिलर्स पे सोशल डिस्टेंसिंग के साथ, एक वो कोने में, एक वो कोने में, एक वो कोने में, कोई करीब करीब भी ना बैठे, मगर पब्लिक पब्लिक होती है, मजमा एक मर्तबा जब उनके जहन में बात आ जाए और हमको बात करनी हो तो कैसे भी। अब वो अलग अलग पिलर्स पे बैठे, हाथों में कलह में पाक है, मगर फिर भी इशारों में बात हो रही है कि क्या करना है, कैसे करना है, मगर अब यजीद को तख्त पे बैठने नहीं देना। और ये हजरत जैनब के खुतबों का असर था, ये मौला सज्जाद की असीरी का, और उस असीरी में भी मौला के खुतबों का असर था कि जब इतना बड़ा एहतजाज, और उसके ऊपर द फाइनल हैमर ये था कि जब जनाबे सकीना सलामुल्लाह अलैहा, जब बीबी की शहादत हो गई, अब कल तक तो मर्द ये बात कर रहे थे कि क्या करें आगे, अब औरतें रास्तों पे निकल आई है। यानी कल तक घर के अंदर बातें हो रही थी, छुप छुप के बातें हो रही थी, और सरगोशियों में बातें हो रही थी, मगर अब ये आलम है कि जब से हजरत सकीना का इंतकाल हो गया, अब मर्द तो मर्द औरतें घरों से निकल आई, बच्चे घरों से निकल आए, और खुल्लम खुल्ला यजीद के खिलाफ नारे लग रहे। यजीद मजबूर हो गया आले रसूल को जिंदा से रिहा करने के लिए। ये उसकी यानी अगर वो एक हफ्ता और रिहाई में देर कर देता तो उसका तख्ता उलट जाता और मौला सज्जाद का शाम में एम्पायर हो जाता। तो ये चीज ना हो इसलिए यजीद मजबूर हो गया, उसने और ज्यादा हीले और मकर करना शुरू किया कि ठीक है मैं आपको रिहा कर देता हूँ। और भरे मजमे में उसने ये कहा कि मैं कभी नहीं चाहता था कि हुसैन शहीद हो। देखिए कैसे जालिम खुद अपनी जबान से अपने जुर्म का इकरार कर रहा है, मगर किस तरह कर रहा है, मैं नहीं चाहता था कि हुसैन शहीद हो, इमाम हुसैन की कत्ल में मेरा कोई हाथ ही नहीं है, इब्ने जियाद को सजाए मौत दूंगा कि इब्ने जियाद ने बगैर मुझसे पूछे इमाम हुसैन को कत्ल कर दिया, पूरा इल्जाम इब्ने जियाद पे डाल दिया। और वहां पे उसी दरबार में से किसी ने सर उठा के कहा कि यजीद अगर तू इब्ने जियाद को सजा ही देना चाहता है तो उस वक्त देता जब सर तेरे सामने मौला का पेश किया गया, तब तो बड़े जश्न मना रहा था, बड़े शराब के जाम छलका रहा था, इब्ने जियाद को तो तूने इनाम दे के मालामाल कर दिया, अगर तू वैसे ही नहीं चाहता था तो क्यों आले रसूल को कैदी बनाया, क्यों इमाम सज्जाद को जिंदान में रखा, क्यों इमाम सज्जाद पे हमला करवाया कि दरबार में शहीद हो जाए, तू तो सब कुछ कर गुजरा और आज ही कहता है कि मैं इनको मारना नहीं चाहता था। पूरी तरह से यजीद अपने जाल में फंसता चला गया। अहले बैत को रिहा किया, जनाब जैनब अपनी शर्तों पे रिहाई ली, वरना जनाब जैनब ने जिंदान नहीं छोड़ा था। यजीद तू रिहाई देना चाहता है ना, हम रिहा होना नहीं चाहते, ये करेज चाहिए, ये जिगर चाहिए, जालिम से नजर मिला के उसको चैलेंज करना कि नहीं छोड़ना, नहीं जाना हमको जिंदान से, अगर रिहाई देनी है तो शर्त भी हमारी होगी। जनाब जैनब ने अपनी शर्त मनवाई, ये फतह की पहली निशानी थी। पहले दिन से मैं कह रही हूँ बीबी यूं ही फातह नहीं कहा बीबी को, जनाब जैनब ने अपनी फतह मनवा ली। जो कामयाब होता है, जो जीत जाता है, वो कंडीशंस रखता है, हारने वाला कंडीशन नहीं रखता। बीबी ने अपनी शर्तें मनवाई, और जब अपनी शर्तें मनवाई तो उन शर्तों में ये भी था एक आजादारी करूंगी, फर्शी आजाद बिछाऊंगी, हमारा सामान हमको लौटा दे, और जब उस सामान के अंदर मौला अबुल फजल अब्बास अलमदार अलैहि सलाम का परचम आया, परचम इस्लाम आया, तो जनाब जैनब ने शाम में परचम इस्लाम को फहराया। और ये जो परचम है ये बता रहा है
जो डे वन से मैं कह रही हूँ, बस उसी जुमले पर हम आज की मजलिस को, जो मेरी तरफ से आखिरी मजलिस की इख्तिताम की तरफ देखे कि अब क्या जनाबे ज़ैनब की फतह है। आपने खैबर भी सुनी, खैबर में पत्थर पे अलमदीन का गाड़ा किसने, ललकार के मरहब को पुकारा किसने, अस्हाबे पैगंबर तो सभी थे मौजूद, बोलो दरे खैबर को उखाड़ा किसने। मौलाए कायनात ने खैबर फतह की अजीम फतह थी, इमाम ने पत्थर पे दीन का आलम गाड़ा, मौला अब्बास ने सिफीन में और करबला में पानी पे दीन का अलम लहराया, बता दिया फुरात हमारी है, सिफीन में बता दिया फुरात हमारी है, दरिया हमारा है, पानी पे कब्जा हमारा है, हम किसी को प्यासा नहीं रखते, ये हमारा शान है, हम किसी दुश्मन को भी प्यासा नहीं रखते, मगर याद रखना सिफीन ने भी पानी पे परचम अलमदार का लहराया, करबला में भी पानी पे कब्जा अलमदार का हुआ, मौला अब्बास ने पानी पे परचम लहराया, बता दिया। आप किसी बच्चे से पूछे, दो बादशाह की जंग होती है, जो जीतने वाला होता है वो हारने वाले के महल पे परचम लहराता है अपने नाम का। जनाबे ज़ैनब ने यजीद के दरबार पे, यजीद के शहर में या यजीद के महल में अपने अब्बास अलमदार का, अपने भाई का या अपने नाना के दीन का, अपने मजहब इस्लाम का जो परचम लहराया, उसके बाद शाम से रवाना हुई, बता के आ रही है, बाबा आप कहते थे मैंने साबित कर दिया कि मैं फातह शाम हूँ, और कैसी फतह लेकर ज़ैनब आई, करबला गई, मदीने आई। जनाबे ज़ैनब के नाम पर आज भी जालिम डरता है, डरता है, तभी तो हजरत ज़ैनब के रोजे को दूसरा बकी बनाना चाहता है। ये आजादारी ताकत है, शियों की दो ताकतें, एक आजादारी एक मर्जियत है, और इसी दो पे जालिम बार बार हमला करता है। ये दोनों हमारी ताकत है, इसके अंदर कोई कंफ्यूजन ना आने दे, किसी तरह इस दो सफर को रुकने ना दे, अपने मराजे कराम की भी एहतराम करे, और हमारी आजादारी का सिलसिला ना रुका है ना रुकेगा, ये तो खुदा का वादा है। ये कितना बड़ा पावर है कि जब 2011 से पहले जब शाम लोग जाते थे बीबी ज़ैनब के अरबईन पे बीबी को उनके भाई का पुरसा देने, ये क्यों इतने सारे एहतजाज हुए, ये क्यों इतना जो शाम, वरना शाम को क्या कहा गया है कि मिडल ईस्ट का पोल कहा गया, ये बहुत ही खूबसूरत, इस जमीन को यास्मीन कह के पुकारा गया, इतना खूबसूरत इस जमीन को, अगर कभी आप पढ़े कि शाम के बारे में क्या क्या किताबों ने लिखा, कितना ये खूबसूरत शहर था, अदरवाइज लाइक अपार्ट फ्रॉम इस्लाम भी अगर हम उसकी ज्योग्राफी देखे, उसका कल्चर देखे, और क्यों इसको आज इतना बर्बाद किया गया, कहीं ना कहीं ये रीजन है, जो मरकजे आजादारी था, ये नहीं चाहते थे कि शिया जमा हो, ये नहीं चाहते थे कि हजरत ज़ैनब से हम वो पावर ले, वो करेज ले, वो ताकत ले के दुश्मनों का मुकाबला कर सके। जनाबे ज़ैनब आज भी जालिम को डर है, इस दौर के यजीद को, वरना ये ताकत क्या है। बीबी मदीना आ गई, कैफियत क्या थी, शाम में कैफियत क्या थी, असीर थी, जख्मी थी, प्यासी थी, रसन बस्ता थी, इसके बावजूद यजीद को तख्त से उतार के आई, और जब मदीना पहुंची, अब जनाबे ज़ैनब का वेपन क्या है, बीबी ज़ैनब का असलहा क्या है, गिरिया, आजादारी। मदीना एक ऐसा रीजन था कि जहां पे बिजनेस की डील्स भी हो रही है, बिजनेस मीटिंग्स भी हो रही है, यानी ताजर भी आते, दुनिया भर से ताजर मदीने में आते थे, और वहां पे बिजनेस का एक बाजार लगता था तिजारती। दूसरा, क्योंकि ये मस्जिद नबी है, तब मस्जिद नबी और रोजा नबी होने की वजह से अब जो हज पे आता है वो मदीना जरूर आता है, जो उम्रे पे जाता है वो मदीना जरूर आता है, और बाद करबला तो आने वालों की तादाद और बढ़ गई, क्योंकि ये अहले बैत से मिलना चाहते थे, ये आज जनाबे ज़ैनब से, मौला सज्जाद से करबला का अहवाल सुनना चाहते थे। तो मदीना एक ऐसा हेरिटेज था, एक ऐसा साइट था कि
कि जहाँ पे बहुत ज्यादा टूरिस्ट आते थे, बहुत ज्यादा जायरीन आते थे, दुनिया भर के लोग मदीने में आते थे किसी न किसी बहाने, हज उमरा जियारत किसी बहाने से मगर आते थे। और जनाब ज़ैनब ने और आले रसूल ने क्या नेटवर्क फैलाया, आजादारी कितनी बड़ी ताकत है। जनाबे उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा सिर अलमसल्लाहु मतवज्जल फरजह, जनाब उम्मुल बनीन अलैहि सलाम सिन रसीदा है, बुजुर्ग है फैमिली की, बुजुर्ग है बनी हाशिम में। तो जनाब उम्मुल बनीन जन्नतुल बकी में बैठ के मातम कर रही है, जन्नतुल बकी में फर्श अजा बिछाती है और मरसिये पढ़ती है। जनाब उम्मे रबाब साये में नहीं आ रही है, और कुछ और जो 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 अहले हरम जो वापस आए जिसमें उम्मे रबाब अलैहि सलाम और दीगर कुछ खवातीन है कि जो साये में नहीं आती, इस तरह से ये अपने मरसिये बयान कर रही है। तो जनाब ज़ैनब का मरासी में अजा में एक अलग किरदार है, वो किस तरह से अजादारी कर रही है। फिर जैसे इमाम हसन की जौजा, इमाम हुसैन की दीगर अजवाज या मौला अब्बास की जौजा, ये अपने घरों में अजादारी करी। और फिर इमाम सज्जाद का किरदार आजादारी में, कि इमाम सज्जाद कितना गिरिया करते थे, कितना गिरिया करते थे कि लिटरली आंसू इमाम के छत से जमीन पर बह कर आते थे, इतना इमाम सज्जाद का गिरिया। तो चारों तरफ आजादारी है, जन्नतुल बकी में भी है, मोहल्ला बनी हाशिम से भी रोने की आवाज आ रही है, मर्द में भी गिरिया है, औरतों में भी गिरिया है, इतना गिरिया है कि जो मदीने में आता है पहला सवाल ये करता है कि रो कौन रहा है और इतना गिरिया कौन कर रहा है। ये औलादे रसूल है, क्यों रो रहे कर्बोबला पर, क्या हुआ कर्बला में, आका हुसैन और उनकी फैमिली मारी गई, कैसे शहीद हुए, कौन कौन शहीद हुआ, किसने शहीद किया, किस तरह से शहीद किया। अब इस तरह से कातिल के चेहरे से नकाब हटते जा रहे। आजादारी पे पाबंदियां क्यों लगती है, ताकि आज भी दुश्मन समझता है कि यजीद और उसके बाप दादा की पोल ना खुले। उस जमाने में भी कोशिश, इतना जरिया मदीने में हो रहा है, इतनी आजादारी मदीने में हो रही है कि एक मर्तबा यजीद मजबूर हो गया ये कहने के लिए कि जनाबे ज़ैनब को जिला वतन कर दे, जनाबे ज़ैनब को मदीने से बाहर निकाले। अब यहां से जो मैंने पहली मजलिस में जनाबे ज़ैनब के हवाले से पहली मजलिस में कहा था कि बीबी की कब्र मुतहर के बारे में तीन रिवायतें, मगर ज्यादा सही और हमारा शियों का अकीदा है कि शाम दमिश्क में, मगर तीन रिवायतों में जैसे एक मदीना मुनव्वरा वाली रिवायत है, एक मिस्र वाली रिवायत है इजिप्ट में कैरो में। अब यहाँ पे क्या है कि जब जालिम की तरफ से हुक्म आया कि जनाबे ज़ैनब को जलावतन किया जाए, तो जनाबे ज़ैनब को मिस्र भेज दिया गया, तो फिर आपकी जिंदगी वहां कटी, एक रिवायत उस तरह जारी। दूसरी रिवायत ये कह रही है कि जनाबे ज़ैनब मदीने में है, मगर इतना एक बड़ा एहतजाज मक्का और मदीना में हो रहा है कि मक्के और मदीने के लोग खतूत भेज रहे कि यजीद को तख्त से उतारो, हम यजीद की बैयत तोड़ देते हैं, और यजीद के जो गवर्नर्स मक्का और मदीना में है हम उनको अपना गवर्नर ही नहीं मानते, हम उसको अपना हाकिम नहीं मानते। जब ये देखा तो कहा सबसे पहले जनाबे ज़ैनब को मदीने से निकालो, या मौला सज्जाद को मदीने से निकालो, या दोनों को जुदा कर दो, कम से कम कुछ तो फर्क आएगा जब दोनों अलग हो जाएंगे, तो दोनों को जुदा कर दो। अब ये रिवायत, और फिर उसके अलावा एक और रिवायत है कि हिजाज में कहत था, हिजाज में कहत पड़ा है, अनाज खत्म हो गया है और भूखमरी का माहौल है, और क्योंकि हजरत अब्दुल्ला जनाब ज़ैनब के शोहर बहरे जूदो सका जिनको कहा गया, बहुत सकी थे, बहुत मालदार थे, इनकी प्रॉपर्टी शाम में थी, इनका घर था, इनके बागात थे, इनकी जमीन और जायदाद शाम में थी। तो अब ये सारी चीजें भी एक हो सकती है कि एक तरफ से जालिम जिला वतन करना चाह रहा है, दूसरी तरफ चौथे इमाम की भी गिरफ्तारी का हुक्म आया है, क्योंकि जालिम सिर्फ हजरत ज़ैनब को नहीं, इमाम सज्जाद को भी मदीने से निकालना चाहता है, गिरफ्तार कर रहा है कि यार है तो मेरा तख्ता उलट जाएगा, अब किसी तरह इनको फिर कैद कर लो, और हो सकता है कि उसी वक्त कहत भी आया हो। तो ये सारी चीजें एक हो रही है, और इसका नतीजा ये हुआ कि आखिर जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने मदीना छोड़ा और आप शाम का सफर शुरू करती है। तो फिर रिवायतों ने लिखा, अब वो जनाब अब्दुल्ला भी साथ है, हजरत फिज़ा भी साथ है, और मौला सज्जाद अलैहि सलाम भी साथ है, और एक छोटा सा ग्रुप है जो सर जमीन शाम की तरफ रवाना होता है,
और फिर रिवायत ये कहती है, कुछ रिवायतें कहते हैं कि बीबी शाम पहुंच चुकी थी और वहां कुछ वक्त रही, और कुछ रिवायतें कहते हैं कि बीबी शाम पहुंचे ही नहीं थे, उससे पहले बीबी की शहादत हो गई। एक दुरूद पढ़ दे मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। बीबी के मसायब और बीबी की शहादत, इससे पहले दुआ है कि अल्लाह हम सबको भी जनाब ज़ैनब कुबरा का रोज़ा देखना नसीब फरमा। अल्लाह उस सरजमीन पे अमन अमान को कायम कर दे और बिल्कुल सुकून से हम सब बीबी के रोजे पे जाके उनके भाई का, उनकी वालिदा का उनको पुरसा पेश कर सके इंशाअल्लाह। शाम जाना, तमन्ना करना, दुआ करना और जनाबे ज़ैनब ही से तवस्सुल करना कि बीबी बड़ी तमन्ना है आपके दर पे आने की, आपके रोजे के उस शानदार मनाजिर को देखने की। वाकया बड़ा मशहूर है, मौजजा बड़ा मशहूर है, शायद पिछले सालों में आपने सुना भी हो। लबनान का वाकया है, 60s का, लेट 60s का ये वाकया है लबनान का, कि मुहर्रम के अयाम थे और एक काफिला रेडी होता है माहे मुहर्रम में शाम जाने के लिए। जब लोग ज्यारतों पे जाने का इरादा करते तो रिश्तेदारों को, दोस्त अहबाब को बताते कि हम ज्यारत पे जाने वाले, तो मजलिसों में जब ये बात चली, जब औरतें मजलिस में बैठी हुई थी और कुछ औरतों ने आके कहा कि हम शाम जा रहे हैं, हम ज्यारत पे जा रहे, तो उसी मजलिस में एक मोमिना थी जिसका नाम था फौजिया। ये फौजिया नाम की मोमिना आंखों से देख नहीं सकती थी, पैरों से चल नहीं सकती थी, पैरालाइज थी। ऐसा उसके ऊपर पैरालिसिस का असर था कि कई सालों से वो खड़ी नहीं हो सकती थी, बिल्कुल उसके हाथ पैर की ताकत नहीं, हत्ता कि देख भी नहीं पाती थी, कनीजों पे मोहताज थी और भाई के साथ रहती थी अपने। जब इसने अपने फ्रेंड्स से सुना और अपने रिश्तेदारों से सुना कि ये मुहर्रम हम तो बीबी के रोजे पे जा रहे, शहजादी ने हमको लबैक कहा और हम बीबी के रोजे पे जियारत को जा रहे, तो इसके दिल में भी तमन्ना हुई। लबनान और सीरिया दूर नहीं है, कल की मजलिस में कहा था ना कि ये एक ही था, ये एक था, बाद में ये डिवाइड हुआ, ये अलग कंट्री हुआ, बट बॉर्डर एक है, तो ज्यादा फासला भी नहीं। तो ये अपने भाई से कहती है कि बड़ी तमन्ना है कि जियारत पे मैं भी जाऊं। उसका भाई कहता है अपने आप को देख, तमन्ना सबको होती है, तमन्ना है ठीक है, ज्यारत की तमन्ना सबको होती है, मगर तो अपने आप को तो देख, तू घर में यहां से यहां नहीं जा सकती, उठ तो बिल्कुल नहीं सकती है, तो इतनी दूर ज्यारत पे कैसे जाएगी। कहा कि भाई अल्लाह ने तुझे पैसों की कमी तो नहीं की ना, तू मेरे साथ दो कनीजों को भेज दे, मैं व्हील चेयर पे जाऊंगी, दो कनीज मेरे साथ होगी, जैसे घर में ख्याल रखती है वहां भी मेरा ख्याल रखेगी, दो कनीजों को मेरे साथ भेज दे, मगर मना नहीं कर, मेरी बड़ी तमन्ना है कि मैं बीबी ज़ैनब की ज़ियारत पे जाऊं। तो उसका भाई कहता है किसी को तकलीफ दे के ज़ियारत नहीं होती, किसी को तकलीफ नहीं देनी है, किसी तुम्हारी वजह से पूरा काफिला परेशान हो जाएगा और मैं इजाजत नहीं देता कि तुम ज्यारत पे जाओ। अगर शिफा देनी है, अगर ज्यारत करानी है, अगर बीबी को तुमसे, अगर जैसे तुम तमन्ना कर रही हो, अगर जनाब ज़ैनब तुम पे मेहरबान हो जाए और तुमको शिफा देना चाहे, तो शाम जाने की क्या जरूरत है, वो मौजूद नुमा है, वो यहाँ के तुमको शिफा दे देगी। अब ये दिल में कहती है मैंने शिफा कब मांगी थी, मुझे तो सिर्फ ज्यारत करनी थी, मगर भाई ने मना कर दिया, मजबूर थी, मोहताज थी, चुपचाप बैठ गई, गिरिया करती रही। रात गुजरी, जैसे सुबह का वक्त करीब आया, ये अपनी कनीजों के सहारे उठती है या जो उसका मामूल था, उठी और अपने बिस्तर पे बैठे बैठे नमाज शब की तैयारी करने लगी, वुजू करती है। वुजू करने के बाद बस नमाज शब की इब्तिदा करने वाली थी कि इसने किसी को महसूस किया, किसी खातून को महसूस किया और वो खातून उसके पास आते उसके हाथ से हाथ रखती है, फिर तो सवाल करती है कि कौन है जिसने मेरा हाथ पकड़ा है। तो आने वाली शहजादी कहती है कि अपनी जगह से खड़ी हो जा, अपने पैरों पे खड़ी हो जा। वो कहती है कि मैं खड़ी नहीं हो सकती हूँ, आप कौन है, आपने मेरा हाथ पकड़ा है, आपसे अजीब खुशबू आ रही है, मैं कोई नूर महसूस कर रही हूँ, आप कौन हो, यहाँ पर कौन आए हो और क्यों मुझे कह रहे हो खड़े होने के लिए। तो आने वाली शहजादी ने कहा तेरे भाई ने कहा था ना शिफा देनी है तो बीबी यहाँ आके भी दे सकती है,
हम तुझे शिफा देने आए हैं। तू हमारे दर तक ना आ सकी तो हम तेरे घर पर आ गए। तू हमारे रोजे तक ना आ सकी तो हम तुझे अपनी जियारत कराने आ गए। उठ बिस्मिल्लाह कह के, हम पर खुदा का हाथ है। यह देखल खैर जनाब जैनब ने जो खुतबे के जुमले है कि हम ही वो अल्लाह का हाथ है। और जनाब जैनब कहती है अल्लाह का हाथ हम पर है, अल्लाह की इजाजत के बगैर हम किसी को शिफा नहीं देते। अल्लाह की मर्जी है कि तू शिफा याब हो जाए। उठ अपने बिस्तर से, तेरी आंखों का नूर भी आ गया, तेरे पैरों की ताकत भी आ गई। जनाब जैनब उसके घर आके न सिर्फ शिफा देकर जाती है अपनी जियारत भी करवा जाती है। अल्लाह अकबर। ऐसा अकीदा चाहिए, ऐसी एहतराम और ऐसी मोहब्बत चाहिए। बीबी हम भी बहुत तड़प रहे आपके रोजे पे आने के लिए। ऐ शाम वाली बीबी हमें आपके बाबा अली का रोजा भी दिखा दे, अपने भाई हसन की तुर्बत भी दिखा दे, अपने भाई हुसैन का रोजा भी दिखा दे। हाँ ये जनाब जैनब से तवस्सुल कर, जख्मी कितनी के सारे रास्ते पत्थर खाकर आई है। जईफा कैसी, कमर खमीदा, बाल सफेद के शौहर ना पहचान सका, सीने पे 72 के सदमे खाए। ऐसी रसन बांधी गई कि जनाब जैनब के शानों पे नील के निशान लगे। सारा रास्ता सारे बाजार कभी ताजियाने खाए हैं, कभी पत्थर खाए हैं, कभी कांटों पे चली है, पैरों में वरम पड़ चुके। कभी यहूदियों का मोहल्ला, कभी ईसाइयों का बाजार, कभी बदरोहत का इंतकाम लेने वाले जिसे भी जुल्म करना होता यही कहते अली की बेटी कौन है उस पे पत्थर बरसाएगा। अरे एक वक्त तो ऐसा भी आया कि जब जालिमा ने पत्थर मारना चाहा, अजब नहीं सरे हुसैन से आवाज आई मेरी बहन को और न मारो, मेरी बहन बहुत जख्मी है इसे और पत्थरों से न मारो। सारे रास्ते जनाब जैनब यही मांगती थी कोई चादर ला दे, मुझे कुछ नहीं चाहिए, कोई मुझे चादर ला दे। हम पानी का सवाल नहीं करेंगे, हम कुछ नहीं मांगेंगे, बस हमारे सरों पे चादर रख दे। बीबी कूफा पहुंची, कूफे में जब किसी से मुलाकात हुई, बीबी हम क्या कर सकते हैं? जनाब जैनब ने कहा सर पे चादर ला के रख दे। यहाँ चादर रखी जाती थी, वहाँ जालिम नेजा चुबा के उतार लेता था। शाम आई, वहाँ भी बहुत कम मौके, मगर जब भी ये मौका आया जनाब जैनब ने चादर मांगी, सर पे नेजा चबा चबा के उतार लिया गया। बड़ी जख्मी जैनब, कितनी जख्मी कि करबला से जब लौट कर आई है ना जनाब जैनब, उसके बाद कभी अपनी कमर को सीधी नहीं कर सकी। पैर इतने जख्मी थे, जब हजरत जैनब को गुस्ल दिया गया पूरे बदन के जख्म ताजा थे, वो जख्म बनने न पाए थे। वो बीबी की रसन जो गले में, जो शहनों में, जो कमर में बनी नहीं। अल्फाज मसाद के 72 का सदमा उठाने वाली रोती रही अपने बुरे घर को। इतना गरिया किया कि जालिमों ने बीबी को दोबारा मदीना छोड़ के शाम की तरफ जाना पड़ा। कल और परसों के मसायब आपके जहन आलिया में होंगे। पहले खूनी में शाम गरीबा में नेजा चुभा के बीबी के सर से चादर उतारी, कूफे में जितनी मरतबा सर पे चादर आई, जालिमों ने हाथों से नहीं नेजे चुभा चुभा के चादर उतारी। शाम में 3 दिन तक बीबी बाजार में थी, हर लम्हा किसी ने पत्थर मारे या घोलते हुए पानी या बीबी पे जलते हुए अंगारे डाले। मदीना आई, मोहम्मद हनफिया ने सर पे हाथ रखा, जैनब ने कदम पीछे हटा दिए। भाई तेरी बहन का सर बहुत जख्मी है, मुझे हाथ ना लगाना, यहाँ तक के मसायब आपके जहन में है। बस जनाब जैनब आगे बढ़ी और ये दोबारा शाम का सफर तय किया। जब पहली मरतबा शाम की गलियों से गुजरी थी, जैनब के हाथ पर से गर्दन बंधे थे, बीबी के रोने पे पाबंदी थी, बीबी मातम करने की इजाजत नहीं थी, जैनब अपने भाई को रोने नहीं पाई थी। आज जो दोबारा शाम चली है, हर वो बाजार, हर वो बाग, हर वो दरख्त, हर वो
ایک منزل ایسی بھی آئی کہ جناب زینب ایک باغ کے قریب گزری. جب یہ چھوٹا سا قافلہ سارے جناب عبداللہ ہیں, مولا سجاد ہیں, سارے موجود ہیں, ایک مرتبہ جناب زینب نے جب اس باغ کو دیکھا, اس باغ میں ایک درخت کو دیکھا, اس درخت کو دیکھ کے یاد آ گیا, بھائی حسین اسی درخت پہ تیرا سر لٹکایا گیا تھا. زینب گریا نہ کر سکی تھی, وہاں حسین کی صدا بلند ہوئی, وہاں مظلومہ پہ گریا شروع کیا. یہاں جناب زینب کبرا نے گریا کیا, وہاں پہ اس باغ کا مال دشمن اہل بیت تھا, اس نے کہا میری زمین میں کون حسین کو رو رہا ہے, میری زمین میں. کچھ روایتوں میں اختلاف, مگر اس طرح بھی ایک مورخ نے لکھا کہ ایک مرتبہ وہ باغ کا مالی کہتا ہے میری زمین پہ حسین کا نام نہیں گونجنے دوں گا, میری زمین پہ حسین پہ ماتم نہیں ہونے دوں گا, کون ہے جو حسین کو رو رہا ہے. یہ کہہ کے وہ ہاتھ میں تازیانہ لے کے آگے بڑھا, وہ ہاتھ میں تازیانہ لے کے آگے بڑھا. تازیانے کے مسائل تو آپ نے کئی بار سنے, سید سجاد کو بھی بیلچے مارے گئے, حضرت سکینہ کو بھی تازیانے مارے گئے. ہم پڑھ لیتے ہیں ذاکرین, آپ سن کے گریا کر لیتے ہیں. ایک جملہ اگر تصور کر سکے اس زمانے کے تازیانوں میں اور اس زمانے کے تازیانوں میں فرق تھا. آج بھی جو ہنٹر آتے ہیں کسی کے جسم پہ لگے تو بڑی شدید تکلیف دیتا ہے. مورخین لکھتے ہیں اس زمانے میں جو تازیانے ہوا کرتے تھے اس میں کہیں کہیں کانٹے ہوتے تھے. اگر کسی کی پشت پہ تازیانہ لگ جائے وہ پوری جلد کو ادھیڑ دیتے تھے, چمڑی نکل آتی تھی, گوش زخمی ہو جاتا تھا. اللہ یہی تو نہیں کہا گیا کہ مولا سجاد 34 سال کے بعد بھی امام کے زخم نہیں بھرے تھے. جناب زینب جب اپنے بھائی کو رونے لگی, اس باپ کے مالی نے, اس ملون نے بیلچہ اٹھایا, حضرت زینب کے سر پہ بیلچہ مارا, شہزادی نے دونوں ہاتھوں سے سر پکڑ لیا, اسی جگہ پہ زخم ہوا جہاں سارے راستے نیزے کھا کر آئی تھی. زخم بھرا تو نہیں تھا, اس بیلچے نے بی بی کے سر کو دو پارا کیا. جناب زینب نے دونوں ہاتھوں سے سر کو پکڑ لیا. ارے کتنی بڑی عزادار تھی, دنیا سے جاتے جاتے بھی شہدائے کربلا پہ گریا کرتی تھی. دونوں ہاتھوں سے سر کو تھاما, کربلا کا رخ کر کے کہتی ہے بھائی عباس میرے سر پہ بیلچہ لگا, میں نے اپنے ہاتھوں سے سہارا کر لیا, عباس آپ کے سر پہ گرز لگا تھا, بھائی تمہارے ہاتھ بھی نہ تھے, آنکھوں میں تیر لگا, آپ بدر شام ہو کے عظیم سے زمین پر آئے. عقیدہ ہے, یقین ہے, مولا ابوالفضل العباس اپنی شہزادی کا پرسا لینے آئے ہوگے. آقا حسن, آقا حسین, امام سجاد پرسا لینے آئے ہوگے. مولا ہماری مجلسوں کو, ہمارے گریے کو, ہمارے آنسوؤں کو قبول کر لینا. بارلا جناب زینب کے زخمی بدن کا واسطہ مالک, جو جو کے بیمار ہے انہیں شفائے مکمل عنایت کر. مالک جو پریشان حال ہے ان کے رنج و غم کو دور کر دے. اللہ تجھے در بدریے آل رسول کا واسطہ, تجھے اس ننی بی بی کا واسطہ جو پوچھا کرتی تھی بھائی شام کتنا دور ہے مجھ سے چلا نہیں جاتا.
अल्लाह आले रसूल के दर बदर होने का वास्ता, जो घर के लिए परेशान है उन्हें अपना खुद का वसी मकान दिला दे। मालिक हमारे जवानों को हलाल रोजगार से लगा दे, इतना हलाल रिस्क दे के बार बार हर साल हज ज़ियारत पे जा सके। करीम परवरदिगार फर्श जनाब ज़ैनब से किसी को खाली और ना उम्मीद ना उठाना। मालिक इमाम ज़मान के ज़ुहूर में ताजील फरमा। पांच मरतबा में जिबुल की गुजारिश। बिस्मिल्लाह रहमान अमै युजीबुल मुस्तरा इसादा। आयत करीमा का वास्ता, जनाब ज़ैनब के जख्मों का वास्ता। मालिक जो जो मोमिनीन और मोमिनात जहाँ कहीं बीमार है उन्हें शिफाए मुकम्मल इनायत फरमा। खुसूसन किसी मखसूस बीमार के लिए आयत करीमा पढ़ी गई, अल्लाह उनको शिफाए को ले इनायत फरमा। नजर पंजेतन पाक चहरता मासूमीन शहदाए करबला सीरान करबला 1,24,000 अंबिया बिलखसूस जनाब ज़ैनब कुबरा अलैहिस्सलाम।